ट्रेडिशन की कहानी है तो उसके लिए ट्रेलर लॉन्च भी अलग होना चाहिए. एंड आई वेलकम यू ऑल टू द लॉन्च ऑफ दिस वेरी प्रॉमिसिंग फिल्म कॉल्ड बैंजो. बिग राउंड ऑफ अप्लॉज एवरीबॉडी. द बैंड हियर, तो थोड़ा सा धुआंधार टाइप ओपनिंग के लिए, एक बहुत ही फैबुलस स्टार्ट के लिए मैं इनवाइट करना चाहता हूं स्टेज पे एक ऐसे बैंड को. मतलब इनके बारे में जितना कहूं मैं कम है, क्योंकि इनके बारे में मैं इतना सब कुछ ऑलरेडी जान चुका हूं. ये यहां पे आने वाले हैं, आप इनको सुन चुके हैं लालबाग में जब गणपति चल रहा होता है तो इनकी वो धुनें पूरा मुंबई जो है वाकिफ है. सो बिग राउंड ऑफ अप्लॉज फॉर लालबाग बीट्स. आइए इनविटेशन सर, कुर्सियां आपकी. एक बार फिर यार वो लोग स्टेज पे आ रहे हैं. A big round of applause for Lalbaag Beats. Nagin, Nagin dance. Aur duniya. Surve. Komdi baja.
Ladies and gentlemen, Ritesh Deshmukh and Nargis Fakhri. Nargis. Thank you, guys. Apratim, apratim. Ritesh, before I ask you to sit, koi aisa instrument hai jispe aap bas apne haath jamana chahte hain abhi? Ye bahut acha tha. Banjo maine kafi baja liya. Should I take the mic from you? Isse nahi baja sakta. Acha, I'll try. Ye yaar, kon nite kon ho to? Shikona wala hai, sir. I'll take the mic. Steel niche baitho. I guess we still have a couple of instruments left. Ritesh? Nargis, I think you can play the drums for the photographs. Disco Diva. That's the same beat. Luke would know. Oh no, I suck. Oh, what? Aren't you giving him the opportunity in the film to make music? Am I giving him? Yeah. He makes music. Yeah, she does. The best thing is she spots talent. Yeah. And you know where the talent is. We see that. Yeah, right. Talent spotter. Okay, can we have a mic for her? Okay, you're gonna go. Let's go. Argus. Okay, 5, 6, 7, 8. Well done. Nashik Baja Madi. Lovely. Can we have an applause for our two musicians here? Thank you. Ritesh, आपका तो बचपन यहाँ पे बीता है. So did you ever try picking up the banjo and playing it? Actually, वो होता है ना, like बचपन में मम्मी पापा कहते हैं कि बेटा instrument सीख लो. They put you through some instrument class. मुझे मेरी माँ ने एक हवाईयन गिटार के लिए भेजा था. एक गिटार है जो you know आप अपने लैप पे रखते हैं banjo की तरह, और एक रॉड होता है. Okay. उससे आप strings पर obviously start playing it that way. पर क्या था उस वक्त, तेजाब आई थी एंड आइकॉनिक ट्यून टंग डंग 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 डंग, यू नो वो एक था. बाद में बिलंशी नागिन निकाली, अनदर ग्रेट मराठी सॉन्ग. मुझे लगता है काफी सारे मराठी लोग होंगे जिनको पता है. अरे मुझे फ्रेंडशिप डे नी नागपंचमी एकादशी होती, पण ती नागिन त्या दिवशी निघता आज निघालेली आहे. I think that was amazing. So banjo, of course, एक attraction था क्योंकि गणपति घर में होता है, और फिर आप जब निकालते हो और विसर्जन के लिए जब जाते हो तो आप गाड़ी में चुपचाप बैठे हो और आप गा रहे हो गणपति बप्पा मोर या पुढ़चा वर्षी लव कर, और खिड़की से बाहर देख रहे हो तो पूरा धमाल चल रहा है बैल डटा रहना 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 रहना. सो आई थिंक दैट अट्रैक्शन वॉज ऑलवेज देयर एंड आई एम ग्लैड कि वो सारे जो मेरे ख्वाब थे या सपने थे वो इस फिल्म में मैं पूरे कर सका. I guess, I mean, you were shutting your ears because you felt the thump of the of the of the beat, the percussion. Did you learn an instrument? Like, did I learn an instrument? Yeah. Try, I maybe. Tried.
Which one was this? But as you see, my talent is not there. Clearly not percussion. Yeah. No string instrument, nothing. No, I like acoustic guitar, but right. I'm not that good. But. आप क्या बाल लंबे कर रहे हैं to get into continuity for the promotions ना जिस तरीके से yeah, never seen you with that kind of look before. I think it's important. अभी ये चोटी बांधी है मैंने. Okay. तो hopefully banjo का जब अभी promotion शुरू हुआ तो I'll experiment with something else. Super. So are we ready to watch the trailer? Okay. So before that, I would like to call on stage the producer Krishika Lalla, of course of Eros International, ma'am. Ma'am, and congratulations, because we rarely see films on music. Music is a part, but to make a film on a life of a musician, brilliant. Congratulations. It's called Ravi sir. And of course, now the director, jinki soch, Sir Ravi Jadhav. Ravi is a dear friend, and I'm glad that we've got such a talented director making his debut in Hindi, and I'm glad that you know Krishika is producing this film, and I'm part of it. Thank you. Likewise, we all are proud to be together. I think today. Yes. So let's, in such a beautiful moment, let's show them the trailer, and then we can have, then we can talk about it. Yeah? Great. Back on stage, Ravi sir, आइए. आपसे कुछ सवाल पूछने हैं मैंने. एक तो date किसने choose की है? Release की. Love this date. My mom's birthday. Already love it. अच्छा मेरे birthday के birthday का next day मेरा birthday 22nd September को. Lovely. तो मैंने date choose की जो मेरे birthday के बाद में तो रात को I think party होगी सुबह भी party होगी. So Luke is here and you know I'm talking of musicians के ऊपर जो base filmें होती हैं ये band के ऊपर है जो जद्दोजहद उनको सहनी पड़ती है you know street musicians हैं. हमने बैंड्स के ऊपर भी काफी फिल्में देखी हैं, he was one of them, right? ये जो इंस्पिरेशन की जो थॉट आई, एक डायरेक्टर जो है वो इतने साल लगाता है कहानी चूज करने में कि मैं इस पे फिल्म बनाऊंगा, तो ये कब आया और एंड व्हाई? I think there's a universally the rush of street musicians basically, जो जिनका ड्रीम होता है कि कभी उनको स्टेज मिले, और ये सब जगह पे, दुनिया में सब जगह पे, कि जहाँ पे जहाँ जहाँ स्ट्रीट म्यूजिक है वहाँ वहाँ उनको होप है कि हमको एक दिन स्टेज मिले. एंड इंडिया में हर जगह ऐसे स्ट्रीट म्यूजिशियन अभी भी है, और मुझे लगता है अगर उनको मौका मिले, अगर उनको कोई उनको एक चांस दे, तो आई थिंक दे विल विन द वर्ल्ड एक्चुअली. उनका म्यूजिक इतना अच्छा होता है और उसमें वो सभी बातें हैं जो आई थिंक यूनिवर्सली अपील कर सकती है. तो मुझे लगा बैंजो तो मैं बचपन से सुनते आया था, मैं वली में रहता था, बचपन से मैं बैंजो सुनते आया था, और मुझे लगा इस इंस्ट्रूमेंट में, इस म्यूजिक में जो पावर है, मुझे लगा वो यूनिवर्सल है. मुझे जेन्युइनली लगा वो किसी रॉक से कोई कम नहीं है. अभी आप देखेंगे जब लोग लाइव बजाते हैं तो हम नज़दीक खड़े होकर सुन सकते हो, और ऐसा कोई आदमी नहीं होगा जो ये म्यूजिक सुनेगा बैंजो लाइव और वो नाचेगा नहीं. बिल्कुल. तो हमारा ये है कि आप नाचते हुए थकोगे कि हम बजाते हुए थकेंगे. तो बेसिकली दैट्स वाई बैंजो एंड इज डेडिकेटेड टू आई थिंक द वर्ल्ड वाइड जितने भी स्ट्रीट म्यूजिशियंस हैं, जिनको होप है कि एक ना दिन हम स्टेज पे परफॉर्म करेंगे, उनके उन सबके लिए फिल्म है. क्या बात है, क्या बात है. आई लाइक टू नाउ कॉल ऑन द प्रोड्यूसर कृषिका. Ma'am, very important. He had a very inspiring thought. I think so. Pura thought process was very clear. Tha, but our producer hai. So he had to convince you that yes, this is the film that I want to make. What made you choose the film that yes, I'm going to make banjo? Of course, the concept was so different, and always believe in exploring different kind of subjects. So I don't think so. Banjo has ever come in Bollywood, and nobody has explored the street musicians, because I don't think so. They must have thought of it. That thought must have never come. I'm so sure about it. It's the first time. And getting Ravi sir, who's already known in Marathi film industry, and his visions are so creative. So obviously, I said putting all that together, and especially such a beautiful and a different concept, banjo, I couldn't say no to it. And so I love one thing about Ritesh is he has reinvented himself for this film, and he's really worked hard and loved the passion, because that's what I look for. An actor who believes in the concept and who loves the concept equally and beautifully as how Ravi's taught us.
So, and Nargis, of course, she played herself, I felt. And that's what she felt too when she heard the script. She's come from New York, and even our heroines come from there. So putting all together, such a beautiful, brilliant team. And so I think I couldn't say no for such a beautiful subject. Ma'am, why are you here? Let's get you on stage. Because you were in my way. I'm so sorry. Listen, I have to talk about two other people who I'm really fond of, and especially with a film like this, where music is such an integral part. Vishal Shekhar, man, you got some great music from them in Aladdin, and they've done some great music for you. And now this film, like I just heard that song, Udanchu. It's beautiful. So you want to talk about the music, Ritesh? Like, I'm actually a Vishal Shekhar fan, and they're dear friends. I think I must have, this must be our fourth or fifth film together. This is something unique. Very different. And I always say this, and I'll say this again here, that the true heroes of this film are Vishal and Shekhar, because wow. Without music, there is no banjo. Absolutely. You can have banjo without us in it, but you cannot have banjo without music, and you cannot have this music without Vishal Shekhar. So yes, today, both of them are not here, we're missing them, but they are the heroes of this movie. That's what I think. I guess, like Krishika mentioned, was it like very easy for you to just sign the film? Listening to the character, she's from New York, she comes here to Mumbai. Instant, or you took? It wasn't that made me want to sign it. It was actually of course the role. Story. No, not the role. No, the story. Story of these street players. So for me, it was all about hope, as you said. So I got that right away when I heard the story, and I remember sitting there listening to it. And there's not so many films that you come across that actually touch your heart and resonate with your soul and what you like. Believe in and what you feel life should be like for whatever people, or the way life should be like in general. So when I heard this story, I remember leaving, and I told my manager Fiona, I'm like, oh my God, just tell them yes now. Why are we leaving? Why did you say you'll tell them later or talk to them later? Like, just say yes. She's like, no, just think about it. I'm like, I thought about it. I was like, were you there? Were you in the room? Were you listening to this beautiful story? So it was the story, that soul of the story. Yes, I was. I always say every day I am a blessed human being. For I'm standing here, I get to be a part of so many amazing things. But when something like this comes along, I really tell God thank you, and thank you for thinking of me, and having me be a part of this beautiful film. Because I think it's one of those that really touch your heart and stay with you forever. So thank you. I thank you. Because when I'm old and I'm dying and I'm like, oh God, you know, I did this film called Banjo. It was beautiful. It's going to be there forever, and I'll get to watch it 100 times before I die. So it's a beautiful film. I love it. It's beautiful. Where is your manager? She's somewhere here out there hiding. Hi, probably. Thank you. Gaur se dekho us ladki ko. Uska naam hai Fiona. Slowly creeping away. Yahi hai woh ladki. जिसने कहा थोड़ा देर और रुको, थोड़ा इंतजार करो, लेकिन इस लड़की ने कहा नहीं, मुझे अभी करनी है फिल्म, कोर्स देखो उसको. All right, pictures, and of course I open the floor for questions from the press. आप अपना हाथ ऊपर कीजिएगा, and then we can get a microphone to you. रितेश सर, how important is this film for you? क्या बोला आपने सर? How important is this film for you? How important is this film for you, Ritesh? So I think every film is very important. It's not about how important is this film. Every film that we sign, we do, be it as actors, producers, and directors, I think they are all equally important. And Banjo is indeed extremely special film. Because my dear friend Mr. Ravi Jadhav and Krishika both thought of me in this role, which is probably against so-called type, it's not a comedy, it's a musical. And I'm glad that they had faith in me to do this role. And I hope that I have lived up to their expectations. That's about it. Did you have to work on your character in any way? Of course. Strangely, when Banjo was narrated to me, the first thing was, because we had gone through at least 8 or 10 drafts
Ravi and me together. We had read the script together, we changed, we came back, and you know, every time they said, no, we've changed a bit and whatever. But it all started from trying to be like a street guy. And Ravi and Krishika both were very clear that, you know, we want him longer hair because he's a Jhopadwatika rock star. So that he'll have his own unique style. So we started working, and I had to push this film for 6 months because I was shooting for Houseful and I had shorter hair. Then we managed and we got this look. Hopefully it's turned out okay. And then apart from that, yes, the writer was very specific about how he would say each word and each line. So it's not phaila hua, but it's phaila hua. You know, every word that I have said in this film is exactly the way our writers, talented Kapil and Nikhil, wanted me to say it. So yes, this film is very specific that way. Hello. Hi, Ritesh. Here. This side. Ritesh, here. On your right. This side is which second row. Hello, sorry. Yeah. Hi. अच्छा जो आपने इन्हों बेंजो बजाया है उसकी तैयारी आपने किस तरह की कितना टाइम लगा आपको उसको पूरा सीखने के लिए सबसे पहले जब हमारा लास्ट नरेशन हुआ तब रवि जी ने मुझे एक बेंजो दिया था दिस इज ये आपके लिए अभी इसको आप बजाते रहिए सो आई ट्राइड माई बेस्ट मोर देन ट्राइंग टू गेट द इंस्ट्रूमेंट राइट आई ट्राई टू गेट द फीलिंग राइट सो आई नीडेड टू फील द म्यूजिक I needed to feel the beats, and I think that's about it. It was a collective effort. So Ravi ji, a few banjo artists who we rehearsed with, our music guys. So it was collective effort to prepare me, and I'm really grateful to all of them. One second. ये आप हमेशा मराठी फिल्में बनाते आए हैं तो कहीं विजयन में ये बात थी कि इस फिल्म को भी मराठी में लेके चलें या फिर हमेशा से हिंदी में ही बनाना चाहते थे और क्या रीज़न रहा हिंदी में शिफ्ट एक्चुअली मैं सोचता हूँ मराठी में अभी भी मराठी में ही सोचता हूँ मैं मैं विचार करता हूँ मराठी मध्ये आणि त्यामुळे जब मेरी फिल्म लिखी थी पहली बार तो मन में ये था कि स्ट्रीट म्यूजिक तो इंडिया में अलग अलग जगह पर अलग अलग स्ट्रीट म्यूजिक म्यूजिक है लेकिन जो मुझे मालूम था जो जो मैंने एक्सपीरियंस किया था वो मुंबई का स्ट्रीट म्यूजिक था वो लालबाग का स्ट्रीट म्यूजिक था तो मुझे मेरे लिए वो अंडरस्टैंड करने के लिए इजी हुआ मेरे लिए वो उस पर ज़्यादा स्टडी करने के लिए इजी हुआ दैट्स व्हाई आई थिंक बैंजो एंड व्हाई हिंदी यस बिकॉज इज ऑलवेज आपकी जो स्टोरी है हम स्टोरी बताने वाले लोग हैं जितने ज़्यादा लोग सुनेंगे उतना अच्छा है एंड आई थिंक हिंदी इज़ अ गुड मीडियम टू आपकी स्टोरी ज़्यादा लोग सुने नाही हे खऱ्या गोष्टीवर बेस्ड नाही आहे पण मला वाटतं जगातल्या लाखो मुलांवरती ही गोष्ट बेस्ड आहे ज्यांच्या लाईफमध्ये झालं असेल Yes, yes. Upstairs. Yes. Hello. Yeah. Hi, Nilima Kulkarni here from Avian Lakhmat. Hi, Ravi. Hi, Ritesh. Hi, everyone. Ritesh, तुला सैराटच्या गाण्यावर झिंगाट गाण्यावर आम्ही काल गेलेलं पाहिलं आणि ते खूप एन्जॉय पण केलं आता बँजोच्या निमित्ताने तराट भेटीला आलेला आहे तर तराट हे नाव ऐकल्यावर तुझी पहिली रिॲक्शन काय होती आणि तराट एकदा तुझ्या अंदाजात मराठीत म्हणून दाखवशील का तर काय माझ्या अंदाजात काय म्हणू तराट नाव घेऊन दाखवशील का आम्हाला कोणतरी बोललं प्याय लागेल पण भीत नाही पण प्यायची ठीक ऍक्टिंग करतो तर अबुन का नाम तराट है तराट ही माझी स्टाईल झाली दुसरा प्रश्न काय होता आपला पहिली रिएक्शन काय होती तराट हे नाव कळल्यावर नाही मी रवींना विचारलं ते म्हणाले की तुमच्या कॅरेक्टरचं नाव तराट आहे मी म्हणलं याचा अर्थ काय कारण मला माहिती नव्हतं तर ते म्हणलं जास्त प्यायला आहे त्याला म्हणजे आम्हाला आम्ही किती प्यायला आहे म्हणजे हा संपूर्ण पिक्चर हा प्यायलेलाच आहे तर मी म्हणलं ठीक आहे आता एक काय अजून एक शब्द ऐकला मी चपटी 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 अरे चपटी चपटी म्हणलं की सगळे फोटो खडा तर माझ्या मित्रांनी चपटी एक होती आणि त्यात पाणी टाकलं And yeah, chapte marle apni. The film is set in a Marathi backdrop and we have the director and the actor who are both Maharashtrians. So we'd like to hear some Marathi from the producer and the actress. It's a Hindi film. We were just talking about that. Kai Zala. Ye kaun hai? Mine is Mustats. Okay, Mustats.
That's more than enough right now. Yeah, Ritesh here. Ritesh. Karkar. Sir, ab kidhar hai? Kya haath upar kar denge? Yeah, yeah, yeah. Stay. Sir, here don't sit. I mean, my left or my right? Ah, upar. Right up, Ritesh. Okay, yes, sir. Sorry, sir. There's light behind. I'm so sorry. Yes, sir. Yeah. Ritesh, you were born with silver spoon. Says who? Yeah. आपने मेरे घर के चम्मच कब देखे? Yes, yes, sir. देखा है सर. सर मुझे I want to know, sir, how difficult was to get into the streets this kind of road? सर मेरी पैदाइश लातूर की है. Yes, sir. Okay, मैं तो मैंने बहुत कुछ किया जो आपको लगता है कि सिल्वर स्पून का कुछ है. ऐसे सर मैं हाथ से खाता था घर पे, चम्मच वम्मच मैंने लिए नहीं. लेकिन यस, मेरी पैदाइश इज और अपब्रिंगिंग इज अ मिडिल क्लास हाउस. और ये सारे मेरे काफ़ी सारे दोस्त थे जो बैंजो बजाते थे. हम लोग जब सामूहिक गणेश फेस्टिवल में भाग लेते थे तो वहाँ पर फेस्टिवल होता था, कोई बजाते थे, हम लोग नाचते थे. सो आई थिंक अंडरस्टैंडिंग देम और नोइंग देम वॉज नॉट द इशू, बट कैरेक्टर को लेकर उस पर्सपेक्टिव से देखना, येस वी डिड अ लॉट ऑफ होमवर्क. इनफैक्ट रवि हैड शॉट लॉट ऑफ वीडियोज़ और वो मुझे हमेशा मेल करते थे. उन्होंने काफ़ी सारे बैंजो वालों का इंटरव्यू किया था और उनकी स्टाइल बताई हुए. ही शोड मी लॉट ऑफ वीडियोस. सो यस, अपार्ट फ्रॉम दैट वी ट्राई टू वर्क हार्ड ऑन इट विदाउट द सिल्वर स्पून. सर Hi Ravi, Prerna here from TV News. Towards your left. Ravi, Abhinandan Karatar Duza, trailer खूप छान झालाय. मात्र रितेश सोबत आणखीन एक सिनेमा घेऊन येतो तो म्हणजे छत्रपती शिवाजी. म्हणजे रितेश मध्ये थोडासा तो लुक आता म्हणजे तो डेव्हलप करतोय असं दिसतंय, तर त्याविषयी थोडंसं सांगशील तो बघ. ऍक्च्युली ह्या मोमेंटला आमचा संपूर्ण फोकस सप्टेंबर 23 पर्यंत बँजोवरती आहे. आणि बँजो खूप महत्वाची फिल्म स्वतः माझ्यासाठी, कारण माझी ती पहिली फिल्म आहे. आणि ह्या सिनेमाला रितेशने प्रचंड सपोर्ट पहिल्यापासून केला होता, कारण आम्हाला दोघांना असं वाटत होतं की हिंदीमध्ये मराठी सिनेमा का नाही. तर हा मराठी सिनेमा आणि तो हिंदीमध्ये, असं मी नेहमी सांगतो, त्याची आत्मा मराठी आहे, त्याचं हार्ट मराठी आहे. आणि त्यानंतर तो सिनेमा चालू होईल. हाय हाय, माय क्वेश्चन इज टू रितेश अँड रवी. आप कहां पे हैं? ऑन योर राइट, ऊपर राइट अपस्टेयर्स. या या, हां जा. सर, डिड यू टेक एनी रियल लाइफ references or did you personally visit anyone? Then how is it gonna be? Or actually Ritesh, you also actually last 4 years I was shooting lots of videos with these guys. अभी हम देखते होंगे आप जाओगे तो आपको रोड पे लेफ्ट एंड राइट हैंड साइड पे आपको लोग प्रैक्टिस करते हुए दिखेंगे, बिकॉज गणपति सीजन इज वेरी क्लोज नाउ. सो काफ़ी लोगों पे प्रैक्टिस चालू कर रहे हैं. तो मेरी टीम लास्ट 4 years से इनके साथ शूट कर रही थी. उनको पूछ रही थी सवाल कि क्या होता है, आपको कितना पैसा मिलता है पर परफॉर्मेंस बजाने का. देन क्या आपको लोग खाली गणपति बजाने के लिए बुलाते हैं कि बाद में आपको घर पे खाना भी खिलाते हैं? तो ये काफ़ी सब इश्यूज़ या ये काफ़ी सब एक आर्टिस्ट की जो इश्यूज़ होते हैं काफ़ी समझ में आए थे. काफ़ी सारे वीडियोज़, काफ़ी DVDs अक्रॉस आई थिंक नॉट ओनली महाराष्ट्र, हम बाहर भी गए थे. तो काफ़ी जन से मैंने बात की कि पिछले लास्ट 65-70-80 years से ये आर्ट फॉर्म है हमारे इंडिया में, लेकिन जो रिस्पेक्ट मिलना चाहिए नहीं मिल रहा. तो लग रहा था ये कि इस पर फिल्म होनी चाहिए. तो यस, वो काफ़ी रिसर्च हुआ था. रितेश, यू पर्सनली विजिटेड any places to build up your character would be more sharper? No, it was not about trying to visit a certain place to build up a certain character. We interacted with a lot of banjo players. We got them, we had seating meetings, practice sessions to get the vibe, how the entire band plays, I think we did quite a bit of that to understand where we were heading. So Nargis, welcome back to India. Right, yeah. Have you no questions for you? So how's your experience shooting with Desh and Ravi? It's always weird, it's all quiet. How was my experience? I think I had an amazing experience. It was something really different, because I think since coming to India, I never really got to see inside of India or Mumbai, because I came here doing a film and I was in like this little bubble. I didn't have friends or family to show me around. So I think when I shot this film, I got to the soul of Mumbai. I got to see places I would have never been able to see on my own, and I don't think people would have taken me to certain areas to show me those areas. Also to hear Marathi, to taste the food, I would have never had that chance. So I think it was such a beautiful opportunity to be a part of this film in so many different ways. And once again, all I can say is I'm super blessed.
Nargis, yeah, hi. So good to have you, and of course we love Ritesh Zavdar in the movie, but we love you as well. Thanks. So good to have you back, and we all are looking forward to Banjo. I'm really sorry about this, but I have to ask you. So ever since you left, there were speculations that... I knew it. Ek to puchega aaj ye sawal. I said sorry. Aaj aapko mail aaya hoga, ghar aaj Banjo ke trailer launch ke liye jana hai. Main kya bolu, main kya bolu. Sorry already, please let me finish. Please. मैं क्या बोलूँ, मेरी बात कर, अच्छा पूछ लो, मैं तुमको माफ करता हूँ इनकी ओर से. ठीक है, अगला सवाल किसका है? No, please. Please. So ever since you left, there were speculations that it was because of your split with Uday. We would like to know the truth. Are you serious? Also, my God. Please. I'm a spokesperson. I'll answer this question. Nargis. Can I be your assistant, Ritesh? Nargis. Listen, your question is irrelevant, so it's quite sad. I don't think you should continue. Okay, so but... Are so what? That's really sad, but we would like to know why were you like hiding your face when you returned. That's why it. Why was I hiding my face? Because actually when I travel, I wear a hoodie and a scarf all the time because a lot of people are sick on the airplane, so you get sick all the time, right? So I just stay like that. That's the way I walk around. I always look like that. I guess paparazzi she comes just... to the sets that way. Yeah, should I we do. Medicines ki list bataya? Yeah. Ritesh, straight here. Ritesh. Kidhar hai aap? Yes. Main yahan pe. Upar. आपसे मेरा सवाल है कि इससे पहले आपकी फिल्म आई थी ग्रेट ग्रैंड मस्ती, ऑनलाइन लीक हुई थी और काफी नुकसान हुआ था. जी, बहुत इस बार आपने क्या सेफ्टी मेजर्स लिए हैं कि फिर से वो चीज रिपीट ना हो? मैंने क्या आप लोगों ने, आपकी पूरी टीम ने, आप सेफ्टी मेजर्स क्या लिए हैं इस बार कि फिर से वो चीज रिपीट? एनीथिंग दैट precautionary measures that you've taken? I think it's not a issue that can be discussed like this. Yes, ग्रेट ग्रैंड मस्ती की पायरेसी हुई थी और फिल्म रिलीज़ के 3 हफ्ते, अभी पता चल रहा है कि शायद 1.5 महीने पहले ही बाहर थी, तो दैट्स रियली अनफॉर्चुनेट. और हर फिल्म किसी न किसी दौर से गुजरती है जिस पायरेसी होती है अनफॉर्चुनेटली, पर जब फिल्म की पायरेसी 4 हफ्ते पहले हो तो नुकसान बहुत ज़्यादा होता है, एंड दिस इज़ अ पर्सनल एक्सपीरियंस. I think everyone takes enough care, and we will this time also be extremely careful and vigilant. It is said in the industry that you are very choosy. Sir, aap hai kahan pehle ye bataye. It is said in the industry that you are very choosy about the films you do. So what was it about this film that really attracted you to the film and made you do the film? Me, sir? No, I said it earlier. I said that it was the story. So there was a lot of soul and depth, and it addressed something that, you know, I thought was really beautiful. And of course, the character fit very well, and I'm sure that's why I was called to hear the story. But the story itself, when you see it, you'll know. It just touches your heart. It's beautiful. We have time, one second. We have time for 2 more questions, so I'm going to take 2 more. Yes, yeah, on your left. On your left, 1 second. On the left and the right. Okay, you on the left and you on the right. Last two. All right, go ahead, sir. So Krishika, seems like, you know, it's going to be a massive Ganpati promotions for Banjo, because I think it's releasing on 23rd of September. Before that, we've got Ganpati and we also have the Visarjan. So any plans that you could share with us during Ganpati? Also Ritesh, I mean, if you could add on to it. Of course, there are a lot of plans because it's such a... such a beautiful film, and especially for banjo players who play in Ganpati and all. I'm sure we are all applying to go to Ganpati visiting, and we've planned a lot of fun stuff this time because we can do a lot around the film. It's about the banjo players. We plan to take all the banjos. I think it's a very, I don't want to reveal it, everything. It should be a surprise for every city we go. So that's what we're planning. And one more thing I just wanted to ask all of you all. If you love the trailer so much and everybody is praising, we all as the cast and crew, we just wanted to hear some loud noise, but we didn't get that. Oh. How sad. Can we get to see Nargis in a Nawari sari anytime soon for the promotions maybe? You asked that, of course you would ask that. Aap sawal pooch rahe ki khwahishe pooch rahe? Sawal pooch raha hu madam. Aap wo bhi aankhein band kar. I'll wear one for you, just for you. My question. Thank you. Nargis. Let's go one second. Already identified one lady here on the right. Hi. Yes ma'am.
Go ahead. Hi Ritesh, hi Nargis. Hello. Okay, my question is for you, Krishika, and for you, Nargis. Krishika, one wants to know, when you back a film which is not the typical Hindi film, I mean, you guys make a Houseful and then you guys make a Banjo, how much of a risk it is to back films like Banjo? And Nargis, for you, you were away during your previous film's promotions. How much did you miss being with your cast at that point? And was that the reason you came back just in time for Banjo? The concept of, to back Banjo, of course, I wanted to. Because as I said earlier, I love to explore new subjects and give something new to the audience. And especially one more thing that we all really thought about is the banjo players, as even Ravi sir, all of us believed in, saying that if the banjo players get some respect due credit in the way they are treated, and they're not to be treated like that because they are beautiful and a fantastic artist too. So if they get some respect after watching, after releasing this film all over India and all over the world, not even in India. So it's because in abroad they've already appreciated long time. In India it's very less. So if they get appreciation is one thing what we all will love it. So, and it is a beautiful concept first of all. So I was very glad to be a part of it and very proud of it too. Yeah, sir. My answer is that I was very sad not to be a part of the promotions with my co-actors, because let me tell you, those guys are hilarious. So I really missed out on a lot of fun, but unfortunately I was unwell. But now I'm better and I'm super excited to go on promotions for this. So I'm really looking forward to it. So you'll be seeing me out there. Nargis, my question is... Nargis, yeah. Okay, sir, one second. Yeah. Last question from the gentleman who already has the mic. Okay. Nargis, my question is to you. Ek second. Sir, samne hi upar. Kidhar? Upar, upar. Arre sir, main inki baat kar raha hu. Achha, sir, last do le lete. Yes, sir. Inka, uske baad aapka le lete. Yes, sir. Ritesh, Nargis, kyunki ye musical background hai film ka, to janna chahunga ki कोई ऐसी अधूरी ख्वाहिश कि कोई इंस्ट्रूमेंट आप सीखना चाहते हो, कभी सीख ना पाए हो, ऐसा कोई रिग्रेट आप दोनों से जानना चाहूंगा? Any regrets of not being able to play an instrument? I mean, for me, you said the acoustic guitar, right? Yeah, I mean, I tried to play. I regret being really poor growing up, so I couldn't afford to take lessons. So that was really sad, because I think playing an instrument is really something beautiful and a great talent. Yes, I didn't have people around me to inspire me either. But now, after my first film, I got inspired to try the acoustic guitar. And it's hard for me, you know, but I still try. I have like three of them at home and I pick it up once in a while. Ritesh? Sir, mujhe lagta hai it's never too late. Banjo film karte karte, instruments aur isse pyar to tha hi. पर इतने नज़दीक से इतने दिनों तक कभी साथ नहीं रहा, तो आई थिंक इस साथ के वजह से मैं चाहता हूं कि मैं भी वक्त निकाल कर एक इंस्ट्रूमेंट सीखूं. सो यस, आई थिंक प्रॉब्ली आई स्टार्ट लर्निंग व्हेन माय चिल्ड्रन गो अप, सो वी ऑल विल लर्न टुगेदर. आई थिंक दैट्स अ ग्रेट वे टू स्टार्ट लर्निंग इंस्ट्रूमेंट्स अगेन. देयर वाज वन लास्ट क्वेश्चन दैट वाज कमिंग फ्रॉम. यस सर, आई एम हियर. किधर है आप? ऊपर. सर ऊपर. एक सेकंड सर, वो पूछ रहे एक सवाल. कैन वी शो सम लाइक कर्टेसी टू द जेंटलमैन हू इज ऑलरेडी आस्किंग क्वेश्चन? उसके बाद आई नो आई गेट इट. कैन यू जस्ट वेट फॉर द जेंटलमैन टू फिनिश हिज क्वेश्चन? थैंक यू. नरगिस, यू वोर एन इंडियन अटायर, अ नववारी साड़ी इन अ कोली टाइप. सो हाउ वाज योर एक्सपीरियंस व्हेन यू शूट? And one more question to both Ritesh and चार तो आपने ही पूछ लिए. सब मैं पूछ लेता. तो ये बैंजो में या दोनों ने एक साथ डांस किया है क्या? क्या क्वेश्चन है बाबा? Well, I love wearing Indian attire, and I think anytime I get to wear any of it, I'm very excited, and I think I look awesome. Like I'd wear my Maharashtrian sari all the time if I could, but all that beautiful jewelry is gorgeous. Okay, Suren, can I?
Yes, sir. Nagi, you started your career in the industry with Rockstar. Now, after a gap of few years, you're doing the same, you know, a film which is based on music. And yeah, in this film, Rockstar is Ritesh Deshmukh, you know. Does it remind you of your film, the very first film of yours? Or do you think there'll be a comparison between Ritesh and Ranbir Kapoor? There's no comparison there with the co-actors as well as the film. It's two totally different films. Yes, music is a theme in the film, but it's totally different. Okay, Ravi ji, aapse mera sawal hai, inhone mera mic band kar diya, lekin meri awaaz theek hai. Kisne kiya inka mic band? On karo yaar. Naseem bhai, aap kaise hain? You know, Ritesh ke baad aap bahut zyada filmein kar chuke hain, aur Marathi film mein bhi kiya, aur ek khaas, please let me correct kar diya, wrong song hai. एक्चुअली जब मैंने फर्स्ट टाइम मैम सोची थी आई थिंक 4-5 साल पहले तब से मैं माइंड में विदेशी थी इस फिल्म के लिए और मैं मैम जिसको कोई एक्टर मैंने देखा ही नहीं एंड क्योंकि मुझे ऐसा एक्टर चाहिए था जिसने ये देखा हो नज़दीक से कहा जिनको ये मालूम है कि ये लोग ऐसे कैसे रहते हैं तो ही वो आएगा एंड आई थिंक इट इज़ अ फैंटास्टिक जॉब आपको लगता है कंपैरिजन होगा रॉकस्टार से रणबीर से आपका क्यों सर सर इज आई एम ट्राइंग समथिंग डिफरेंट थैंक यू सो मच सर अगर आप चाहें ना कुछ भी हो सकता है ये आपके हाथ में सर आप जो चाहे वो हो सकता है हाँ जी आई टेल यू व्हाट आई एम अ बिग रणबीर कपूर फैन आई रियली लाइक हिज वर्क लेट मी आंसर योर क्वेश्चन एंड व्हाटएवर I think it will be unfair to compare the two films like Nargis said. And when we did this film, I don't think, jab aap film dekhoge, kirdar dekhoge, dono alag kirdar hai. So there's no parallel that you can draw. Abhi aisa ho jayega ki Shah Rukh Khan in a romantic role and Ranbir Kapoor in a romantic role. तो ऐसा तो होगा नहीं ना सर ओह इट इट आल्सो रिमाइंड अस ऑफ रंगीला आमिर खान डन यू नो दैट कनेक्टेड ऑफ रिमाइंड अस ऑफ आमिर खान सर इट आल्सो रिमाइंड्स मी ऑफ माउली फ्रॉम लेभारी ओके एंड वन मोर थिंग आई जस्ट वांट टू से अबाउट बैंजो बीइंग स्पेशल बैंजो एज अ फिल्म क्योंकि सवाल मुझे पूछा नहीं गया था तो मैं खुद ही बोलना चाहता हूँ इसके बारे में कि बैंजो स्पेशल क्यों है अपार्ट फ्रॉम लाइक आई ऑलवेज सेड कि रवि नरगिस कृषिका जी ये सब है यहाँ पर बट बैंजो इज स्पेशल बिकॉज इट्स अ ग्रेट टीम और बैंजो ये कोई अकेला नहीं बजा सकता ये बैंड होता है और इसके मेम्बर्स बहुत ही इम्पोर्टेंट है तो आई थिंक दिस फिल्म इज स्पेशल बिकॉज ऑफ ऑल द मेम्बर्स एंड ऑल द टीम पीपल आई वांट टू थैंक धर्मेश फॉर बीइंग वंडरफुल I want to thank Ram, who's been a great co-star. I want to thank Aditya, who's been lovely. This, and I want to thank Luke for spotting this talent in the film. Okay, and it's there's Mahesh, there is and my talented DOP, who I call him Curly, Mr. Lobo. Wait, I have to say. Call them on stage now. Thank you for making me so beautiful. Come on. Ram, Aditya, Aditya Kumar, Ishan, Mahesh. Shanti, come on. Luke, my little champ. Manoj Lobo. Manoj, of course. Please come. The director of photography. Art director, Mr. More, who's been. Shekhar More. Please come. And of course, Mr. And Sanjay Mehta, executive producer. So, ladies and gentlemen. So, this is Team Banjo, and yeah. All of them make my experience special for me. Thank you so much. सेल्फी स्टिक है क्या यहाँ पे अरे बैठा स्टिल ब्लू शर्ट बैठ नीचे तेरा सेल्फी निकलने का अरे बैठ जाओ यार भाई
ब्लू शर्ट गिर जाए, ए ब्लू शर्ट पहला खालते बसवा रे त्याच्या बैंजो ची काटी मार गए वाटी में क्या सेलफोन है बैंजो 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 अरे बैंड के करना यार बोलो अरे ए बाबा ए ए ए हल्दी बसे ए ये बाइक ने इसको बैठा ना तेरे आगे का बड़ा खड़ा है ए मनोज का डुप्लीकेट बैठ अरे ए स्टील है बैठना है ओ सुकान थैंक यू हरगे ए इसको बैठा ना यार तुम्हारे सामने अरे ए मनोज का डुप्लीकेट ए बैंजो वाला दे बैंजो वाला ए अंकित अंकित अरे बैठना नीचे भाई बैठना ओए अरे बाबा खालती बसे अरे इसका नाम क्या है अपना फ्रेंड ये अनिल अनिल थोड़ा खाना अरे अरे आईफोन ये पढ़ा बहन जो है अरे ओए ओए सेल्फी ओए हां बराबर है हां बराबर है मेरे देव तबला दा तबला मेला यार आवाज आ रही है ना इससे बड़ा है क्या देव ए फस गए ए स्टेट ए मोबाइल फेंक दूंगा उधर आके आ रहेगा फिर से क्या आ रहे फस ले ओए टाइम मोबाइल भाग गया तू सर गो बैक हां साइमन गो बैक 9 अगस्त को आने वाला है ये ब्लू शर्ट ब्लैक बैंडेज यार ताशाची काटी मारा रे उचल ब्लैक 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 डबले थोड़ा ऊपर हां सर थोड़ा ऊपर हां ए ब्लू शर्ट इंडियन सिट डाउन रितेश सर थैंक यू मैं भारी विजय भारी मागे कुठून रे मागे काय रे हे फोटो बाग कर रे फोटो घेत रे सोलो गॉट इट थैंक यू खाली दाखल आम ओडी गेलं ही आवाज ओडी गे
अजून पुढे तो अरे बेअर पाठी पाठी अरे स्वतः स्वतःच बघ ना स्वतःचा म्हणजे तू जाऊन शेवटच्या क्षणी बसशील पुढे तर झालं की सांगा उठा मग बाकी साहेब साहेब थोडं मॅम थोडं कम्प्लोज कम्प्लोज काय समोर बघा अरे वाक नाही तू पण कसं ए रवी तेरा हो गया सर राईट रन साइड से देशमुख सर देशमुख सर अरे एक सेकंड थोड़ा झालं का तुमचा काय कर रहा है यस मैम का यार खिलाओ मत यार देशमुख सर सर ऊपर सर मैम हो गया देशमुख सर राहुल सब क्लियर करना राहुल थोडस शिफ्ट व्हा ना थोडस शिफ्ट अरे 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 काय रे कोण आहे एक्सक्यूज मी मॅम इकडे या सर हा नरगिस मॅम इकडे इकडे जास्त दाम बरोबर साहेब परत एकदा इकडे साहेब परत एकदा लेफ्टला बोथ ऑफ यू सर इकडे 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 सर मॅम सर सर लोक फॉर द कॅमेरा नक्कीच मॅम लेफ्ट सर बाकी आराम से लेफ्ट आज नरगिस मॅम सेंटर जाऊ सेंटर
सर सर लेफ्ट पर्सन यस यस है सर इकडे बघना जरा माझे सर शॉट नाही लोक मी आपला सर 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 इकडे परत एकदा सर सर लेफ्ट इथे जा सर वरती सर सर इकडे सर इकडे इथे जा सर लेफ्टला आता अरे झालं तुमचं झालं म्हणजे झालं सर बोट में बोट में चलो आ जाओ अंदर आ जाओ अभी चलो अरे फोटो का अरे अरे यार मैम फोटो से वाट लागू लागले पूर्ण ऐसे फोटो निकालते क्या आगे जाके चलो चलो आ जाओ बहुत चिपका दिया कैमरा
people have thought or even about them and to make a film around them. And we've all grown up looking at them, enjoying their music, though in small sections like Ganpati and Navratri and all. So somebody thinking about them and so good for you, you know. So just, I just felt like, yes, let's do this together. So, and Ritesh is playing street musician in our film. And Margaret Patti, who's actually an NRI girl, and she fits the role very beautifully because she's already studied there. She's already been studied there, so she relates to this role. She's playing herself in this role. And Ravi sir, we don't need an introduction, he's very good, like he's an icon in Marathi films. He's done many, many films and won so many national awards. So let's hear from Ravi first. Okay, I think I'll take over before Ravi does. Thank you so much for coming here. Banjo, it's an exciting film for me, and Ravi and me go a long way. We did a film called Balak Balak together. He directed and we produced it together. And I'm so glad that he took the right step and right move to make a Hindi film. I've been after him for a while to make a Hindi film. I'm glad that he chose Banjo as his subject, his topic. I'm very excited to be part of this film with Nargis, of course. Krishika and me have worked a lot of films together with E. Ross. Krishika has this amazing eye for unique movies and all those films that are unique and yet popular and commercially successful. So I'm so glad that she asked me to do this film, and thank you, Krishika, for this opportunity. Thank you, Ravi, for this opportunity. I, like Krishika said, Banjo is about these banjo boys who think that, you know, banjo is perceived as a borrowed art, as an art that you always play someone else's music, and it's used during festivals and celebrations. And it's about these guys who think that, you know, they're used as decorations, you know, that they're used during festivals and then forgotten about it. They enjoy that moment and then they are forgotten. So it's about these boys who think that time has come for them to play for respect. I play this character called Tharad, and he has a line which he says, ke, Zindagi do choice deti hai, bajao ya bajao. Over to Nargis. Thank you very much. Thank you. Okay. I don't know what to say. I'm very bad at this. But I do want to say that I'm so happy that you guys asked me to be a part of this film. When I heard the story, it was one of those stories that really touches your heart and you feel so much for it. So I'm super happy to be a part of this. Of course, to work with Ritesh is great because he's a fantastic actor and a fantastic human being, and that's very important to me, at least. I really love my character. Yes, I play an NRI coming from America, which I could totally understand all the issues that she goes through, so I feel very close to the character. So far it's been a lot of fun remembering all the things that happened to me when arriving to Mumbai. And I think another thing that really makes me happy is that I'm learning about the Maharashtrian culture, you know, the food, the music, the people. I'm in an area which I didn't really ever get to see, so for me discovering new things is even like most of them have never come here before. Really? Well, I don't know. I think everyone. No, what are you joking? Stop playing. Yeah, for me, so this entire film and the people working on it and where we're at is amazing. So thank you for having me. Hi, namaskar. There is a line in this film basically, ki zindagi do choice deti hai.
तो फॉर मी ऑल्सो एक्चुअली वो उतना ही सही है कि जिंदगी दो चॉइस देती है, छोटे छोटे काम करते रहो या एक ही कुछ बड़ा काम करो. आई थिंक फॉर मी बैंजो इज दैट मूवी. लास्ट 3 or 4 years आई वॉज स्ट्रगलिंग विद दिस आइडिया टू डू अ फिल्म ऑन द स्ट्रीट म्यूजिशियंस. देर आर सेवरल काइंड ऑफ स्ट्रीट म्यूजिशियन अक्रॉस इंडिया, इनफैक्ट अक्रॉस ग्लोब. एंड इफ समबडी इनकरेज देम टू कंपोज देयर ओन ट्यून, I think that will be a great thing. And this story is about composing your own tune. हम इसका कहते हैं कि पेट के लिए बजाना या दिल के लिए बजाना, आप चॉइस करो. तो जो जो म्यूजिशियंस खाली पेट के लिए बजाते हैं, अगर उन्होंने उनको किसने कहा कि आप दिल से बजाने के लिए शुरू करो आपका इंस्ट्रूमेंट, और उनको किसने समझाया कि आप भी म्यूजिशियन हो तो क्या हो सकता है, इसकी ये स्टोरी है. आई रियली थैंक इवास बिकॉज दिस इज माई फर्स्ट हिंदी फिल्म. And they give me a chance, they give me a support, a complete support. You can see this ship, जो हमने यहाँ बनाई है, is really impossible to construct something over here because यहाँ पे ट्रक नहीं आते, यहाँ पे टाइमपोस नहीं आते. ये जो आप पूरा ship देख रहे हो, ये जो पूरा सामान है वो by sea यहाँ पे आया हुआ है. हम आप जहाँ बैठे हैं आप actually पानी में बैठे हैं. This is a cement platform, this is a wood thing. And I think I'm really thank Shekhar Mohri to doing this fantastic art direction for this. And my writers Kapil and Nikhil, and my cinematographer Manoj Lobo, who is giving a beautiful look to this film and at the new kind of Mumbai we can see in this film. And 4 साल पहले actually मैंने विति जी को ये story सुनाई थी बैंजो. हम लोग परसों ही बात कर रहे थे कि 4 साल पहले उन्होंने बोला रवि this is a beautiful film. And that time I want मुझे ये film मराठी में करनी थी, और उन्होंने मुझे कहा था कि तू ये मराठी में क्यों सोच रहा है, this is a big film. आप हिंदी में क्यों नहीं करते ये फिल्म. एंड दैट ड्रीम कम ट्रू बिकॉज ऑफ योर्स. आई थिंक आफ्टर 5 years वी आर डूइंग दिस फिल्म टुगेदर एंड इन हिंदी, एंड आई थिंक दैट्स अ बिग थिंग फॉर मी. एंड नर्गिस, आई थिंक दिस पर्टिकुलर रोल ऑफ क्रिस्टीना, शी कम फ्रॉम न्यूयॉर्क टू इंडिया विद अ वेरी फ्रेश पर्सपेक्टिव एट लुकिंग एट द थिंग्स, लुकिंग एट द डिफरेंट काइंड ऑफ म्यूजिक, डिफरेंट काइंड ऑफ कलर्स, डिफरेंट काइंड ऑफ डिजाइंस ऑफ इंडिया, एंड trying to create something new out of it. I think she fits so nicely in this particular role, and I'm so happy that I got such a beautiful team, the entire production team, the entire cast and crew. I think with all their support this film will go somewhere. Jaise maine pehle hi bola tha ki zindagi mein zindagi do choice deti hai, chote chote kaam karo ya koi ek bada kaam karo. Thanks to my entire team, bada kaam karne ja rahe hum log. Don't worry, you're safe. The photographers, like you may have said, आप पानी पे पानी के ऊपर. They all had a little fright कि हम लोग भाग जाएं क्या. आप लोग safe हो, hydrate 5 बजे शुरू होगी. Hello. नहीं, सबसे पहले जहाँ तक लुक की बात आती थी, जब पहले डिस्कशन हुआ था तो रवि के ख्वाहिश थी कि कुछ अलग करें, जो मेरा रेगुलर लुक होता है उससे कुछ अलग मैं दिखूं. और हालांकि ये जो है वो स्लम में रहता है, पर इसकी अपनी एक स्टाइल है. एंड आई नो कृषिका इंसिस्टेड दैट यू हैव टू हैव लॉन्ग हेयर. हमने फिल्म एक्चुअली पुश भी की, ये फिल्म अक्टूबर में शुरू होने वाली थी, पर उस वक्त हाउसफुल का स्केड्यूल चल रहा था. आई कुड डिडंट हैव टाइम टू ग्रो हेयर और हैव इनफ हेयर टू स्टाइल माय हेयर इन अ पर्टिकुलर वे. सो यस, ये जो लुक है इसका पूरा क्रेडिट श्रेय कृषिका और रवि को जाता है, बिकॉज दे इंसिस्टेड दैट आई शुड हैव लॉन्गर हेयर. आई होप इट लुक्स डिसेंट इवेंचुअली. पर यस, कुछ अलग करने की कोशिश है क्योंकि किरदार भी अलग है. और एंड इसको जिस तरह मनोज लोग शूट भी कर रहे हैं वो भी काफ़ी अलग है. आई एम रियली एक्साइटेड कि रोज़ घर से जब निकलता हूँ तो एक एक्साइटमेंट से निकलता हूँ कि आज कुछ नया करने जा रहा हूँ. एंड आई थिंक दैट एक्साइटमेंट कीप्स मी अलाइव एवरी डे टू कम ऑन सेट्स. एंड नर्गिस, इफ आई थिंक दिस, हम में से कोई भी रिकास्ट हो सकता है फिल्म में, लेकिन नर्गिस नहीं हो सकती, क्योंकि कुछ किरदार होते हैं जो खास उन्हीं के लिए बने होते हैं. और क्योंकि इट्स टेलर मेड फॉर हर,
and she fits it perfectly. I think she's doing a brilliant job. Unko batane ki zarurat nahi, because you know, this is what I like about Ravi. Ravi bolte ki acha koi English word hai, Hindi word hai, so don't bother. You've come from America, so you speak the way you are comfortable. बहुत बार एक्टर्स को एडजस्ट करना पड़ता है डायरेक्टर्स के लिए, बट देयर इज अ डायरेक्टर हु इज रेडी टू एडजस्ट टू द एक्टर बिकॉज ही सेज यू अंडरस्टैंड योर पर्सपेक्टिव बेटर, सो लेट्स वर्क टुगेदर. आई थिंक दैट्स एन अमेजिंग क्वालिटी टू हैव एज एन एक्टर, एंड शी इज वंडरफुल, शी इज फन, शी इज क्रैक, बट वी लव हर. हाँ जी, हाँ बिल्कुल, मैं बचपन में बजाता था हवाइन गिटार. नहीं वैसे नहीं, वो पैर पे होता है, वो एक स्टील रॉड होता है, उससे बजाने पड़ती होगी गिटार, तो मैंने सीखी थी. और बैंजो भी मैं बजा लेता हूँ. I'm from New York. The character's from New York. I've come to India. I identify with her very much. That's what I can say. There's many similarities. You know, as an actor, you wait for an opportunity to do something different. Not that I'm complaining with the stuff that I'm doing, you know, be it Houseful or the film that I've done, or I'm doing. But there comes a producer, like Ekta Kapoor, who says, you know, I want you to play a villain. You say, why not? Let's do it. So that went well. And later, I think it's Ravi and Krishika who thought of me to play this character of Banjo. And I have, I have said Marathi or spoken Marathi in many films, fleetingly. But an authentic Maharashtrian character that I played is in this film. So yes, it's rooted, it's typical Mumbai character, Mumbaiya as you call him. And the understanding that Ravi has about the space, the characters, and the zone that we are in, it's incredible. So yes, I'm really, really excited about this film and this character to play. We are thinking of, but let's see how the film comes up, and then we can take a call if we want to do dubbing or what we have to do. एक्चुअली आइडिया वही थी कि बेसिकली लास्ट 85 ईयर्स से ये जो इंस्ट्रूमेंट है एग्जिस्ट है मुंबई में, एंड नॉट ओनली इन मुंबई, इन गुजरात, इन यूपी, इन बिहार, दिस इंस्ट्रूमेंट इज एग्जिस्ट. कोई उसको बुलबुल तरंग बोलता है, कोई उसको बैंजो बोलता है. ओरिजिनल बैंजो इज स्पेनिश बैंजो, आपने देखा होगा. बट आप अगर गूगल पे टाइप करोगे बैंजो, तो इंडियन बैंजो पार्टीज का कोई भी वहाँ वीडियो नहीं. अभी लास्ट आई थिंक हमने अनाउंस करने के बाद काफ़ी बच्चों ने इसे वीडियो डालना चालू किया है, पर उसके पहले कोई एग्जिस्ट नहीं था. बट देर आर सो मेनी ग्रुप, हम जो रोड पे जाते हैं साइड में प्रैक्टिस करते हैं, हमको दिखते हैं. देर आर सो मेनी म्यूजिशियंस, एज फॉर माई नॉलेज देर आर मोर देन 10 लाख ग्रुप इन महाराष्ट्र. देर आर सो मेनी यंग बॉयज, एंड मैंने जो देखा है कि बेसिकली इंटरनेशनली द म्यूजिशियंस कम फ्रॉम स्लम, म्यूजिशियन कम फ्रॉम जेल ऑल्सो, एंड दे बिकम अ स्टार आफ्टर सम टाइम. तो माई एंटायर थॉट इज दे नीड समबडी टू शो द वे, कि बॉस आप ये रास्ते से जाओगे तो ये हो सकता है. And this film is all about that. I think the Chris is doing that job. He's showing the way to Tarat. You have to go through this way. Then only you will achieve something. And what Tarat want to achieve is ultimately respect. So basically, yes, after this film, people will Google about banjo. They will understand about banjo. And they will understand this also. This art form exists for, I think, more than 85, 90 years in India. आई थिंक मेरे लिए सिनेमा है, टू वेरी फ्रेंकली मैं कभी उसको कैटेगराइज नहीं कर पाता. मेरे लिए एक फिल्म है, और मुझे ऐसा लगता है हमेशा जो फिल्म आपको पर्सनली छूती है, आई थिंक वो मेरे लिए सबसे अच्छा काम है. और यही यहाँ वही अटेम्प्ट है कि ये फिल्म लोगों को छूनी चाहिए, लोगों को कहाँ तो ऐसा लगना चाहिए कि यस, आज तक हमने इस म्यूजिशियन को इग्नोर किया था, कल
कल से हम उनको रिस्पेक्ट से देखेंगे. अगर वो हो पाया तो आई थिंक आई अचीव समथिंग इन दिस टर्म. I think when I did Balak Palak, the same question arise ki you're touching the topic, nobody talks about it. It's like there are certain topics, everybody knows about it, but nobody wants to talk about it. Banjo is that kind of topic. We know about banjo. We know those people. We saw them somewhere. हम जब जाते हैं हम उसको देखते हैं पर हम उसके बारे में बात नहीं करते. तो इट्स लाइक दैट काइंड ऑफ थिंग. आई डोंट थिंक इट्स एक्सपेरिमेंट बिकॉज इट्स फॉर मी इज माई फर्स्ट हिंदी फिल्म. सो आई डोंट थिंक इट्स एक्सपेरिमेंटल फॉर मी. आई थिंक इट्स अ डिजाइन. इट्स अ ब्यूटिफुल डिजाइन कंप्लीटली थॉट थ्रू. इट्स अ नाइस प्री प्रोडक्शन वर्क वी डिड फॉर लास्ट वन ईयर फॉर दिस. सो इच एंड एवरीथिंग व्हाट वी आर डूइंग राइट नाउ हियर इज एंटायरली प्लान्ड. Yeah, it definitely helps a lot because I think he also saw, he experienced these people before. He knows these people. So basically he knows how they are. He knows ki how they behave. He knows how they look. He knows how they talk. And that's a big advantage for me. Thank you. फिलहाल इंजरी ठीक है. आइसिंग कर रहा हूँ. अनफॉर्चुनेटली आई टू कैंसिल वन डे ऑफ बैंजो शूट इमीडिएटली आफ्टर आई वाज इंजर्ड. बट आई वांट टू थैंक द प्रोड्यूसर एंड द डायरेक्टर टू हैव एडजस्टेड टू दैट. एंड आई एम बैक. आई एम आइसिंग माय इंजर्ड पार्ट ऑफ माय बॉडी हैमस्ट्रिंग एंड बैक ऑन द गेम. क्योंकि असं कोणी वातावरण असं नाही आहे. आम्हाला एक गाव आपण म्हणू शकत नाही पण एक बस्ती एक हवी होती आणि आम्ही मुंबईमध्ये बऱ्याच ठिकाणी वेकी केली. मला पर्सनली असं वाटलं की इथे जी ऑथेंटिसिटी अजून टिकून आहे, इथे अजून जो लुक आपल्याला दिसतो तो मला वाटतं सर्वात जास्त ऑथेंटिक आहे आणि म्हणून इथे शूट करायचा प्रयत्न करतो. हो, माझी ही मला हिंदीतली डेब्यू फिल्म आहे असं आपण म्हणायला हरकत नाही. आणि नर्वसनेस खरंच नाही आहे कारण जेव्हा फर्स्ट मराठी फिल्म नटवन केली होती तेव्हाही नर्वस नव्हतो. मग बालगंधर्व बालक पलक टाइमपास टाइमपास टू हा सगळा प्रवास चालू राहिला. नर्वसनेस अजिबात नाही आहे. फक्त आतापर्यंत ज्या गोष्टी सांगत होतो त्या महाराष्ट्रापर्यंत होत्या, आता त्या भारतापर्यंत घेऊन जायच्या तर जास्त एक्साइट आहे नर्वसनेसपेक्षा. Very happy to answer in Marathi. I always feel ki there is no mala nehmi asu vatte ki jasa magashi mhatlo film aste tar vyavsayik cinema kiwa apan mhatlo ki kalatmak cinema asa nasto. vyavsayik cinema sudha kalatmak asu shakto ani kalatmak cinema sudha vyavsayik karu shakto he apan adhi pasun pahilele ahe. म्हणजे मला वाटतं नटरंगपासून तुम्ही हे पाहताय की प्रत्येक सिनेमाला नॅशनल अवॉर्ड सुद्धा मिळाला आहे आणि त्यांनी खूप चांगला व्यवसाय सुद्धा केलाय. फिंगर टच इथे काय होतं बघूया. जी रवीची माझी ओळख नटरंग नंतर झाली. त्यानंतर ते बँजो ही स्क्रिप्ट घेऊन माझ्याकडे आले होते पण काही कारण असतं तो चित्रपट त्यावेळेस झाला नाही. त्यानंतर त्यांनी बालगंधर्व केला आणि नंतर आम्ही बालक पालकी एकत्र केला आणि कुठंतरी आम्हाला वाटत होतं की हा चित्रपट मराठीऐवजी हिंदीमध्ये व्हावा. आणि जेव्हा हिंदीमध्ये हा चित्रपट इरॉसनी या चित्रपटाला होकार दिले आणि जेव्हा रवी आणि कृषिका म्हणाले की चला हा चित्रपट करूया, खरंच अत्यंत आनंद झाला मला आणि एक्स्ट्रीमली एक्साइटेड टू बी पार्ट ऑफ दिस फिल्म. मला वाटतं की
रवी हे उत्तम डिरेक्टर आहेत हे सगळ्यांना माहितीच आहे. परंतु आता देशपातळीवर किंवा नॅशनल लेवलवर एक चित्रपट ते बनवत आहेत आणि मला वाटतं ती जी सेन्सिबिलिटी आहे त्यांची आणि त्यांचं जे टॅलेंट आहे ते नक्कीच लोकांना टच करेल. आणि जेव्हा कुठलीही गोष्ट तुम्हाला टच करते ती तुम्हाला नक्कीच आवडते. मला वाटतं की हा चित्रपटसुद्धा आम्ही चांगल्या रीतीने बनवू अशी आमची आमचे प्रयत्न राहतील. नाही, रवी आणि कृषिका यांची इच्छा होती की ह्या चित्रपटात, कारण का चित्रपटाचा विषय वेगळा आहे त्यामुळे ह्या चित्रपटात तुमचा लुकही वेगळा पाहिजे, म्हणून ते मला म्हणाले की केस वाढवूया, दाढी वाढवूया. हा चित्रपट ॲक्च्युली आम्ही ऑक्टोबरमध्ये सुरू करणार होतो आणि नर्गिसच्या डेट्सही घेतल्या होत्या, नंतर आम्ही कॅन्सल केल्या. नर्गिस रागावली होती त्यावेळेस, हिला आता मी काय बोलतोय कळत नाही, त्याच्यामुळं सगळं माफ आहे. आणि येस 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 थँक्यू. आणि त्यामुळे वेळ देऊन दाढी वाढवली, केस वाढवले आणि हा लुक तयार केला. थँक्यू. नाही, खरंच 2016 हा उत्तम आहे, कारण काय माझे जे दोन आवडते डिरेक्टर्स आहेत त्यांच्यावर मी काम करतोय. एक रवी जाधव, त्यांच्याबरोबर बँजो करतोय, आणि निशिकांत कामतबरोबर माऊली जसा बँजो संपेल तसा मी तो सुरू करेन. तर नक्कीच 2016 आम्ही एकदा आणि मराठीत परत रवीबरोबर 2016 जसा शेवटचं गाठतोय परत एक चित्रपट करतो आम्ही. थँक्यू. ओके, धन्यवाद मित्रांनो. मस्त. What? You want me to comment on someone's divorce and someone's breakup? Thank you. I'm so sorry. I have no comments here. Thank you, everyone. Zoom, isko dekho. I've especially arranged Marathi food for all of you all, so please have lunch before you leave. Thank you.
अरे दादा मी तर वरतीच बसलो. बेस्ट Okay, then you're going to shift the mic there. We'll try and do that, or else we'll have pin drop silence. Okay, sure, sure. Okay, okay, so we'll start and we'll shift the mics to you later. Ma'am, which, what publication are you from? ETV. Great, thank you. Yeah. How does it feel? Yeah. I think it's fantastic. Banjo is Hindi mein na, aapke liye? Okay, good. It feels great. Banjo ek musical hai. और यही खास बात है कि जब टीवी पे सबसे बड़ा शो जो म्यूज़िकल है द वॉइस इंडिया किड्स, उसी पर आने का मौका मिला है. एक तो इतने अच्छे कोचेस हैं जो सभी मेरे दोस्त हैं, और शेखर तो एक्चुअली टीम बैंजो से ही है. एब्सोल्युटली. एंड यहाँ पर इतने सारे वंडरफुल टैलेंटेड किड्स हैं, उनको सुनने का मौका मिलेगा. आई थिंक वी ऑल एक्साइटेड टू बी पार्ट ऑफ दिस शो. एंड ऑफकोर्स फिल्म का प्रमोशन तो चलता रहेगा, बट आई थिंक हमको ये मौका मिलता है कि हम यहाँ पर आकर लाइव इन सारे टैलेंटेड सिंगर्स को सुने. सो आई थिंक इट्स अ ग्रेट थिंग फॉर अस. नहीं, मैंने एक्चुअली मैं हर बार जब भी ट्वीट करता हूँ बैंजो के बारे में, यही कहता हूँ कि बैंजो क्योंकि एक इंस्ट्रूमेंट का नाम है, फिल्म का भी नाम है, और एक ऐसे बैंड की कहानी है जिसे ऑब्वियसली जो स्लम में रहते हैं टैलेंटेड लड़के हैं, लेकिन उनको बड़ा करने का काम या उनको सपना दिखाने का काम या एक गाइड करने का काम नरगिस जी का जो कैरेक्टर है वो करता है. एंड हम लोग तो काम कर रहे हैं, पर आई थिंक द लीडिंग स्टार ऑफ बैंजो इज़ द म्यूज़िक ऑफ बैंजो. और इस फिल्म के असली हीरो विशाल और शेखर हैं, हम सारे सपोर्ट कर रहे हैं. आप दो बच्चों के बाप हैं फिलहाल, और ये बच्चों का शो है जी. आपका परसेप्शन जो बच्चों को देखने की तरफ है, वो एक फादर बनने के बाद में कुछ चेंज हुआ है और कैसे? जब मैं पहले बच्चों को देखता था तो उनके डायपर के बारे में नहीं सोचता था. आज पहले डायपर के बारे में सोचता हूँ, फिर बच्चों के बारे में सोचता हूँ. शेखर सर, कितने सालों के बाद तो आपको जानना चाहिए क्या? और आज जो शो पे आए तो उसका कोच हूँ जी. जी आप म्यूजिक मूवी कर रहे हैं जी, क्या आप भी कुछ प्ले करते हैं? बहुत
प्रोफेशनल बैंजो प्लेयर है जी। आप जब फिल्म देखेंगे तो नंबर वन बैंजो प्लेयर, जब फिल्म देखोगे तो आपको पता चलेगा कितना अच्छा बैंजो बजाया मैंने। यस ये वी विल कम देयर, शुड आई पकड़ ले वो देखा, मैंने आपके बारे में सोचा था, मैं सारा माइक लेके जा रहा था वहां पर। अच्छा, तो हर सवाल के पहले आप बता दें कहां, और ये किसी एक को हम रख द माइक्स। अरे बाप रे बाप, ला जावे माइक दे। मिल गया आप लोग को, बस इतना ही है। मैं तो लिरिक याद कर रहा था। शुरू का क्या, ये अलग था क्या? यस, देखिए उनके लिए एक जर्नी है, उनके लिए एक सफ़र है। ऐसा देखिए, कंपटीशन तो ये शो एक एक्सपीरियंस है, एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो बच्चे अपने जो हुनर है उनको दिखा सके लोगों के सामने। एंड ज़िंदगी भी एक कंपटीशन है एट द एंड ऑफ द डे, एंड यू नो एट द एंड ऑफ द डे लेट देम हैव अ गुड टाइम। हम तो यही उम्मीद करते, यही ये सोचते हैं कि वो बहुत अच्छा सीख के जाए यहाँ से, और बस आगे जाके बहुत बड़ा नाम करें। अरे लेफ्ट टू राइट, गाइस डू मी अ फेवर, टॉक टू देम मॉब, वी आर देयर ओनली, वी गोना बी हियर ऑल द टाइम, बट प्लीज टॉक टू देम। हाय, वी हैव ऑलवेज सीन यू एज लाइक अ डीवा अवतार, फैशन अवतार, एंड हियर लाइक दिस मूवी वी हैव द स्लम किड्स, एज यू मेंशनड राइटली, किड्स किड्स इट्स अ किड्स किड्स बच्चे हम। हां, सो व्हेन आर वी गोना सी यू इन लाइक दिस अवतार थ्रू आउट द मूवी? Do we see me in this avatar? No. No, she's saying when will when they... When we? Mm. Oh, in the future? Yeah. Of other movies? Do you have any plans of like... Oh, no. No plans yet. Yeah, if she gets a script and gets a nice role, she has to, where she has to dress up like this, so she if anyone will, wants me to dress up like this and want to hire me for a film, please do. You see? Here's my audition right now. Mm-hmm. It's good. Thank you very much. Lovely. Thank you. ये मूवी मेरे लिए बहुत खास है, मैं ऐसे ही बोल देता हूँ। हाँ, ये मूवी मेरे लिए बहुत खास है क्योंकि डांस तो मैं करता हूँ, बट ये एक ऐसा मूवी है जो म्यूज़िक के ऊपर है, और एक कैरेक्टर भी अलग है, एक गुस्से वाला कैरेक्टर है, एंड हर बार रितेश भाई को टोकते रहता है हर एक चीज़ में, ये मत करो, पैसा लो, फ्री में मत बजाओ, तो एक अलग कैरेक्टर है, तो मेरे लिए बहुत अच्छा एक्सपीरियंस है। सो मैं ये कहना चाहता हूँ कि एक गाना है जो आज हम लोग उसका लॉन्च करेंगे, राडा राडा राडा, और वो गाना आप देखना, आई हैव डांस बेटर देन हिम, उसको ये मैंने तो पूरा, क्योंकि उसको मैंने पहले ही बोल दिया था, तू अगर अच्छा नाच रहा है मैं लात मारूंगा। तो ये हमने सेटिंग कर ली थी कि ये गाने में अच्छा नहीं नाचेंगे, क्योंकि मेरे को तुम्हारा कैरेक्टर है, वैसे कैरेक्टर में घुसो, अच्छा मत नाचो, तो थैंक यू सो मच। और अच्छा नाच भी लिया तो रितेश भाई का ही डायलॉग था, एडिट पे तो मैं बैठने वाला हूँ। बैंजो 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 यस बैंजो, तुम लोग क्या कान कैसे हो गए? नहीं, आप कह रही हो
Yes, sorry. So, what made you think that this movie will be good? No, no, look, as actors, we react to stories. तो वो स्टोरी किसी पर भी आधारित हो सकती है. इसका जो जर्म है या थॉट है वो डायरेक्टर रवि जाधव का है, क्योंकि उन्होंने ये सब देखा हुआ है और उनको लगा कि एक आर्ट फॉर्म था 70s 80s या उससे पहले, जहाँ पर फेस्टिवल में बैंजो बजाया जाता था, लेकिन अब फिर दौर आया जहाँ पर कीबोर्ड्स आ गए, अब डीजे आ रहे हैं, तो कहीं पर वो जो आर्ट फॉर्म एक्चुअल बैंजो का वो कहीं पर खो रहा था या यू नो. सो ही थॉट दैट आज अगर उसके ऊपर फिल्म बनाए तो क्या हो सकता है. इट्स नॉट अबाउट ओनली बैंजो. आई थिंक ये हर वो स्ट्रीट परफॉर्मर की कहानी है जिसे एक स्टेज की खोज है या एक ऐसे मौके की तलाश है जहाँ पर यू कैन कम एंड परफॉर्म. आई थिंक इट्स अ स्टोरी ऑफ ऑल ऑफ देम हियर. एंड क्योंकि यू एक हुनर होता है, आपको मौका मिलना चाहिए. जैसे ये शो एक मौका देता है, तराशता है और लोगों की एंड देन पीपल डिसाइड कि उन्हें पसंद है कि नहीं है. आई थिंक बैंजो रिप्रेजेंट्स एवरी परफॉर्मर जिन्हें एक स्टेज की तलाश है, खोज है. नो, आई थिंक ग्रेट स्टोरी तो ऐसा नहीं है. आई थिंक ग्रेट कैरेक्टर, ग्रेट स्टोरी. और जो कहना चाहता, मैंने कभी म्यूजिकल किया नहीं था, तो आई थिंक इट वॉज अ यूनिक स्टोरी एंड आई वॉन्टेड टू वर्क विथ रवि जाधव एंड टू टॉप इट अप विथ आई हैड नो ग्रेट म्यूजिक ऑफ विशाल शेखर हु आर फ्रेंड्स हु हैव बीन वर्क फॉर अ वेरी लॉन्ग टाइम. एंड व्हेन दे टोल्ड मी इट्स नरगिस फाखरी आई सेड यस ऑफ कोर्स, तो करना ही करना है पिक्चर. थैंक यू सो मच. जी नहीं, अब उनकी ओपिनियन है सराखों पर. जी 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 नहीं, आई थिंक हर इंसान को टिप्पणी करने का अधिकार है और वी लिव इन अ डेमोक्रेसी. इट्स ओके. हूज केयर इज अ फिल्म क्रिटिक. ओके, अच्छा. आई कम्प्लीटेड, मैंने कहा कि हर इंसान को एक ओपिनियन देने का अधिकार है. इट्स ओके, इट्स एब्सोल्युटली फाइन. आई हैव नो आइडिया, सो आई डोंट गेट इनटू अ सिचुएशन जिसका मेरा कनेक्शन ही नहीं है. अच्छा, बैंजो, कैन आई आंसर वन क्वेश्चन व्हिच हैज नॉट बीन आस्क्ड? ओके, बैंजो इज अ वेरी स्पेशल फिल्म फॉर अस विशाल और मेरे लिए. आई थिंक वन ऑफ द मोस्ट यूनिक एक्सपीरियंसिस ऑफ वर्किंग ऑन अ डिफरेंट काइंड ऑफ साउंड व्हिच इज लोकल मुंबई फोक म्यूजिक साउंड which meets the West, rock as well as the local sound. And at the end of the day, it's for Ritesh, who's like a brother, you know, and itne saal se jante hain inko, aur ghar jaisa hai. And at the end of the day, you know, when we got to know that Ravi Jadhav is directing the film, Ritesh hai film mein, Nargis hai film mein, we were really very excited. And I think this soundtrack is getting so much love, Bapa song, or whether it's Udan Chu, now Rada, all songs are like trending on Twitter, and people are loving them. So thank you so much for that. I play the piano. Well, I've been learning piano and guitar, but banjo is something that is so banjo is very refreshing, and I'm loving the songs of banjo. And I love the way Udan Chu is picturized. I think thank you. Both of you are amazing. It's so it's very, very cute. The entire song is high speed, and there's, you know, the certainly cute the visuals romance of the song and it's the energy of Ritesh and Nargis, it takes it to another level altogether. Beautiful. And I've loved Dharmesh in the promo. I called him as soon as I saw banjo's promo. So I think we are very happy that we have the cast here. Wonderful. You know what? What means we are really happy, but the kids are so excited to have you see Ritesh and Nargis are here and Dharmesh. Yeah. But you know, someone earlier you asked about Dharmesh being a dancer. So I'm zor se bol raha hu. Okay. Thank you. You know, पहले आपने पूछा था धर्मेश को कि आप
म्यूजिकल और डांसिंग फिल्म करते हो सोफा, पर इस फिल्म में पहली बार इनकी जो आइडेंटिटी है बिकॉज ऑफ द शोज ही इज बीन डूइंग ऑन टेलीविजन या फिर ABCD पार्ट वन हो या पार्ट टू हो, इस फिल्म में यू विल सी धर्मेश द एक्टर. आई मीन पहले आपने एक्टर प्लस डांसर देखा था, इसमें सिर्फ एक्टिंग स्किल्स एंड ही इज ब्रिलियंट इन द फिल्म. लेकिन एक चीज़ मैं भी बोलूँगा कि ये बैटर हुआ है नितेश भाई को देख के. मुझे बहुत सारे किस्से ऐसे याद है जो भाई ने बोले कट कट, मैंने बोला सर ने भी बोला था कि क्यों कट, बोले पीछे से कोई चलते जा रहा है, मतलब यहाँ एक्टिंग करना और पीछे भी ध्यान देना कि कोई चल रहा है. सो ये सब चीज़ें छोटी छोटी चीज़ें बहुत सब चीज़ें सिखा, इसीलिए ऐसा है. Which is what? Come on, let's. No, no, one second. Wow, you come for that only. Okay. Where are you from, ma'am? 24 what? E24. Is this a question, ma'am? That do you think I have think Karan would have done something like this or not? You know, why didn't you go to Mr. Joe's office and ask him? Can I say something to you? I have an answer for this. Karan loves the music of banjo. Okay, Karan loves the promo of banjo and banjo is going to like really. Karan is a very dear friend and I know Karan really well. So I really don't think I need to answer your question to justify my relationship and friendship. You know, film ka naam banjo ke jagah ban kya ke rakh dete. Better hai na. बैंजो को लेकर मैं सिर्फ इन सभी बच्चों को यही कहना चाहता हूँ कि लाइफ में अपॉर्चुनिटी मिलती है, मेहनत करो और एंड देयर इज अ स्टेज इन लाइफ जहाँ पर आप शाइन कर सकते हो. आई थिंक दिस इज अ वंडरफुल स्टेज, ऑल ऑफ यू आर ग्रेट स्टार्स और नेवर गिव अप, लर्न, ऑलवेज कीप लर्निंग एंड यू हैव ग्रेट कोचेज हु विल गाइड यू टू बिकम even bigger, brighter stars than you already are. So good luck. But all the Baba song फिर से सब साथ के. हाँ, okay, done. हाँ, done. बच्चे से शुरू करके. Okay, one second. करते हैं आपको. Us coaches and the kids are very happy that Ritesh is here, Nargis is here, Dharmesh is here. Thank you so much for coming. Thank you, thank you. And for our song of banjo, Rada, which is getting like for the first time on. It'll be launched here. It's going to be launched here, so we're very excited about that. Yes, absolutely. Yeah. Thank you. Thank you. Lyricist for Rada? No, Baba. ऐसा मत करो. किसी ने बहुत मेहनत की है लिखने के लिए. नहीं, उन्होंने कुछ और है. No, I've not written anything. I read somewhere, but it's not true. Yeah. Amitabh Bhattacharya. Yeah. He's such a great guy. Grungy guitar, grungy utar. Well, I'm actually a music student and also DJ. I've been around DJs growing up, so it's very familiar. Did you meet DJs or did you speak to them or observe them? I've observed DJs my entire life. I love clubbing and have friends that are DJs, so. Dharmesh, how many emotions are going to happen in Dance Plus? Mein, matlab, the contestants are going to go and who's going to win? इस तरह का शो, ये शो में मैं आया हूँ तो यही शो की बात करूँगा मैं ऑनेस्टली. सो सर, कहीं ना कहीं आपको ये लगता है रियलिटी शो मूवी प्रमोशन का हिस्सा बन गया है? सॉरी, रियलिटी शोज मूवी प्रमोशन का हिस्सा बन गया है? नहीं, आई थिंक जस्ट ये हिस्सा की बात नहीं, आई थिंक यहाँ पर ऐसा होता है, आपसे भी बात करने का मौका मिलता है. तो मैं अगर ऐसे कहूँ कि यार ऐसा तो नहीं है कि रियलिटी शो आपके न्यूज़ चैनल के लिए फीड करें, नो, इट्स सिनर्जी, राइट? सभी लोग अपना काम कर रहे हैं एंड आई थिंक इट्स अ ग्रेट प्लेटफॉर्म. अभी तो मौका मिला है, जरा बोलिए. प्रोड्यूसर्स ले रहे प्रिकॉशंस. ऐसा ना सर, जब प्यारा से बोलो ना. क्यों भाई, आई एम एन एक्टर बाबा, आई एम एन एक्टर. थैंक यू, आई एम एन एक्टर इज डन. So glad I understand what's happening. No, I'm so glad I don't understand. I'm tuned out. Sorry. No.
अरे क्या कर रहे हैं, कर रहे हैं बच्चे, आप लोग थोड़ा पीछे पीछे ना, और पीछे आना, इधर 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 मैम, अरे देख ना यार, इधर देखिए मैम, लुक इतने सर, इधर थैंक यू, सेंटर सेंटर वन फॉर प्लीज, अलग प्लेस सेंटर सर, या अलग प्लेस सेंटर यहां पे, ओके कम मैम, अलग प्लेस, ये हां ओके बंद है, एक मिनट रुक जा, साहेब लास्ट कॉर्नर, साहेब लास्ट कॉर्नर, साहेब इकडे अरे पूरा फ्रेम में नहीं आ रहा, पीछे आ जाओ साहब, एकदा इकड़े रितेश सर, साहब एक मिनट, अरे सर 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 रितेश सर, रितेश साहब इकड़े, रितेश साहब, रितेश साहब समोर, रितेश साहब समोर, समोर समोर सर, रितेश साहब इकड़े समोर, इकड़े इकड़े, थैंक यू थैंक यू, झालं झालं, थैंक यू थैंक यू थैंक यू, कुछ सवाल मैं ऑलरेडी पूछ चुका था लेकिन अब सारे माइक्स जो हैं सामने आ गए हैं, सबसे पहला सवाल जो हम आपसे पूछ रहे थे रितेश जी, ये रोल आपने क्यों चूज किया? नहीं, आई थिंक हम लोग एज एक्टर्स सबसे पहले रोल चूज नहीं करते, फिल्में चूज करते हैं, क्योंकि आपको स्टोरी शायद बहुत पसंद आए तो लगता है कि ये फिल्म बननी चाहिए, और इसमें अगर आपका किरदार अच्छा हो तो आपको लगता है कि उसमें काम करना चाहिए। बैंजो का कुछ ऐसे हुआ, जब मुझे कहानी सुनाई गई थी, रवि जी और मेरी दोस्ती काफ़ी पुरानी है, इनफैक्ट मैंने प्रोडक्शन जब शुरुआत उसकी की थी तब उसके डायरेक्टर, उस फिल्म के डायरेक्टर रवि थे, को प्रोड्यूसर भी थे बालक पालक, हम लोगों ने इकट्ठा प्रोड्यूस और रवि जी ने डायरेक्ट की थी, तो इस दोस्ती का सिलसिला तब से शुरू हुआ था। उसके बाद हम लोगों ने बहुत सोचा कि एक साथ काम करना चाहिए, दो तीन स्क्रिप्ट हम लोगों ने सोची थी, पर सबसे पहली स्क्रिप्ट थी बैंजो, एंड आई एम ग्लैड के उसके तीन चार साल बाद यू नो एक्टर डायरेक्टर इकट्ठा आते हैं, बट एक अच्छे प्रोड्यूसर का होना बहुत ज़रूरी होता है, एंड आई एम ग्लैड दैट मुझे फिर पता चला कि रवि जी और कृषिका जी इकट्ठा आकर ये फिल्म प्रोड्यूस कर रहे हैं, एंड देन दे कॉन्टैक्टेड मी फॉर द फिल्म, सो आई वाज ग्लैड दैट आफ्टर सो मेनी इयर्स बोथ ऑफ देम थॉट ऑफ मी, एंड आई एम हैप्पी टू बी पार्ट ऑफ दिस फिल्म। कृषिका जी, जो भी फिल्में आपकी रही हैं उसमें म्यूजिक जो है वो हमेशा बहुत ही बेहतरीन रहा है, तनु वेज मनु का नाम लिया था मैंने, देसी बॉयज का लिया था, अभी आपकी एक और फिल्म हैप्पी भाग जाएगी, गाने भी बहुत ज़्यादा हिट हो रहे हैं, एंड नाउ बैंजो का आज पहला गाना जो आप लॉन्च कर रहे हैं, व्हाट डू यू लाइक ट्राई एंड हियर इन अ सॉन्ग के यस ये गाना जो है इट विल वर्क फॉर द फिल्म? व्हेन यू स्टार्ट एंजॉयिंग एंड स्पेशली द लिरिक्स ऑल्सो गोज हैंड इन हैंड एंड यू स्टार्ट टैपिंग योर फीट, आई मीन You just start enjoying basically any music you hear, any tune, it has to hit the pulse. So that's how you start enjoying any music we hear till now, I'm sure. And banjo itself, when you think of banjo and you can think of Ganpati songs, they go very hand in hand. You know, the song, the name, it goes with banjo means Ganpati, right. Or it's you can hear it in Navratra. So it's about it's about the music of a banjo music. It's a musical film, and banjo player. It's about the banjo players who deal with the people in this today's world. So I would say that Ganpati's song has to be released, and unfortunately we are coming before after Ganpati. So the song is very important at that day. And that's why we're here to launch the song. Right. Sir, Vishal Shekhar were always your choice to compose the songs for this film? Yeah, absolutely. Because they are my, hum dono bahut purane dost hain hum. काफ़ी हम तीनों एक्चुअली काफ़ी दिनों से हम एक दूसरे को जानते हैं, और मुझे ऐसा लग रहा था कि जो स्ट्रीट म्यूज़िक है इंडिया का उसका
अगर फ्यूजन हो गया और तो इंटरनेशनली वो ज़्यादा सुना जाएगा। और आई एम श्योर कि विशाल शेखर जिस तरीके से जो यहाँ का म्यूज़िक है, अपनी मिट्टी का जो एक म्यूज़िक है, उसको जहाँ जिस तरीके से वो एक वेस्टर्न बीच में डालते हैं, गणपति में जो उन्होंने जो यूज़ किया ये सब जो ट्रेडिशनल म्यूज़िक है उसके साथ उन्हें जो इंटरनेशनल डिफरेंट वेस्टर्न इंस्ट्रूमेंट यूज़ किया, उसका जो फ्यूजन है आई थिंक इज़ वेरी इंटरेस्टिंग एंड इट्स वेरी कलरफुल एंड इट्स सेलिब्रेशन है बेसिकली। एंड फॉर मी ऑल्सो इट्स सेलिब्रेशन बिकॉज पहली हिंदी फिल्म है, पहले हिंदी फिल्म का पहला गाना है और पहला गाना वो भी गणपति बाप्पा पे, आई थिंक आई एम ब्लेस्ड। बहुत सारे सवाल आपके भी होंगे, सो रितेश पहला सवाल ये है कि कुछ साल पहले ऋतिक रोशन की अग्निपथ आई थी, उसमें जो गाना था देवश्री गणेश बहुत पॉपुलर हुआ था, सचिन जिगर का म्यूजिक था, फिर अभी बाजीराव मस्तानी में गजानन सॉन्ग बहुत पॉपुलर, और इस साल आप लेकर आए हैं पापा सॉन्ग, इस गाने की खासियत क्या है और आपको क्या लगता है कितना लोगों को छू पाएगा और क्या इस फिल्म में इस गाने पे आप डांस भी करते नजर आएंगे? नहीं, सबसे पहली बात यह है कि जब बैंजो की स्क्रिप्ट मुझे सुनाई गई थी, आई फेल इन लव विद द फिल्म एंड द कैरेक्टर। पर क्या है कि जब नरेट किया गया था तब म्यूज़िक नहीं था, हमें पता था कि ये 5 गाने आएंगे और अगर पूरी फिल्म पूरी फिल्म का नाम ही बैंजो है, एक इंस्ट्रूमेंट है, और अगर म्यूज़िक अच्छा ना हो देन द फिल्म फेल्स। और मुझे लगता है कि इस फिल्म के असली हीरो, मैं हमेशा कहता हूँ, विशाल और शेखर है जो उन्होंने इतना अच्छा म्यूज़िक दिया है, इस फिल्म की असली बैकबोन वो है। एंड आई थिंक रवि हैज़ ऑलवेज गिवन ग्रेट म्यूज़िक, उनकी कोई भी मराठी फिल्म आप ले लीजिए, हमेशा ब्लॉकबस्टर म्यूज़िक रहा है उनका, दैट्स बिकॉज ही इनहेरेंटली हैज़ अ ग्रेट ईयर, उनको म्यूज़िक की समझ उनकी बहुत अच्छी है और मुझे लगता है उसी के वजह से ये जो कॉम्बिनेशन है रवि ज़ादा, विशाल और शेखर का, इट्स एन अमेजिंग कॉम्बिनेशन। जहाँ आपका सवाल था कि अग्निपथ का एक गाना था, फिर बाजीराव मस्तानी ने दूसरा गाना था, ये तीसरा गाना है उस सीरियल में, बट यू नो आई जस्ट फील दैट ये गाना अलग इसलिए है क्योंकि जैसे रवि जी ने भी कहा कि इंडियन सॉन्ग है, गणपति इज़ एन इंडियन गॉड और उसका पूरा जो साउंड है, बम्बई साउंड है, मुंबई का साउंड है, दिस इज़ वेरी स्ट्रीट इंडियननेस बहुत उसमें ज़्यादा है, बट ही ऑलवेज वॉन्टेड टू मेक अ फ्यूजन कि अगर बेस गिटार यूज़ किया जाए उसको किस तरह थोड़ा वेस्टर्न बनाया जा सकता है, अगर गणपति की आरती अगर रॉक तरीके से गाई जाए तो उसका क्या अलग फील आ सकता है, एंड दैट्स वॉट दे हैव ट्राइड टू अचीव। वी कैन जस्ट होप एंड प्रे दैट कि लोगों को ये गाना पसंद आए, जितने लोगों ने गाना देखा है, सुना है और ट्विटर पे जो रिएक्शन आ रहे हैं उससे तो ऐसा लग रहा है कि उनको पसंद आ रहा है, बट इट्स टू अर्ली एंड आई जस्ट होप एंड प्रे दैट इट डज इक्वली वेल। रितेश, आज रक्षाबंधन है, आप इस दिन को किस तरह से सेलिब्रेट करते हो क्योंकि आज प्रमोट करने में पूरा दिन जाने वाला है आपका जी, तो मिस कर रहे हो इस दिन को, मतलब किस तरह से सेलिब्रेट करने वाले? नहीं, आई थिंक माई सिस्टर, कज़न सिस्टर, नॉट कज़न, आई कॉल माई सिस्टर, उन्हें राखी भेजी है और घर में जितने भी बच्चे हैं, कज़न्स हैं, वो सब आरती, छोटी सी सेरेमनी होती है, सो आई थिंक घर बहुत ही माहौल होता है एंड वी सेलिब्रेट इट लाइक एवरी अदर होम। स्ट्रैटेजी ये जगह नरगिस के लिए रखी है हमने वो मुझे लगता है हर एक्टर्स के डेट्स होते हैं अलॉटेड एंड शी विल जॉइन अस सून, अनफॉर्चुनेट शी इज नॉट हियर फॉर द सॉन्ग बट वो ट्वीट करी है, उनकी प्रायर कमिटमेंट्स थी और ये अचानक ये प्रोग्राम बन चुका है, वॉज क्लोज बाय सो आई कुड कम एंड मैनेज दिस, पर मुझे लगता है ये पूरी टीम इकट्ठा प्रमोट करेगी। बैंजो इज कंप्लीट विथ रवि सर, कृषिका जी, नरगिस, विशाल शेखर, माई सेल्फ एंड एवरी वन, सो इट्स कोई एक लीड नहीं करता, एज अ टीम वी गो टुगेदर। Ritesh, of course, you're playing a banjo player in this. Was there some interaction with the real-life street musician? Yes, yes. To get into the character? No, of course. And also for the fact that now you've played this character, is there some sort of keen interest in their music or when they pass by through the streets of Mumbai?
does it kind of get your attention? No, I'll answer the second part. I think it's not now. I think banjo music and banjo parties, whenever they pass next to your car or next to your house or next to your street, it always catches your attention. क्योंकि उनकी खासियत ही यही है कि वो इतना मास म्यूज़िक है, उतने उनके बीट्स इतने स्ट्रॉन्ग होते हैं कि वो आपका अटेंशन अपनी ओर खींच ही लेते हैं, और उनकी वही खासियत है। तो इस फिल्म की वजह से मेरा अटेंशन उनके पास जाएगा ऐसा नहीं है, बल्कि उनकी वजह से इस फिल्म की ओर हम सब का अटेंशन गया। हम लोगों ने ये सोचा कि इस पर एक फिल्म बनानी चाहिए और ये फिल्म बन रही है। आई थिंक I have answered both. What was the first? And also the interaction you probably. Yes, and I think जब मैंने पहली बार, I mean जब हम लोगों ने final draft सुना है इस film का 6-7 drafts के बाद, और हम लोग okay let's go, तो रवि जी gifted me a banjo. He said this is for you and now let's start. So वो banjo मैंने रखा है, और I think that will be like my prized possession that my director gifted me a banjo when we just froze the script. I think बहुत सारे गाने हैं जो हर फेस्टिवल में बजते हैं, और हर फेस्टिवल के लिए, क्योंकि हम फेस्टिवल सेलिब्रेट करते हैं इसलिए उन पर गाने और भी बनते हैं, इसलिए पॉपुलर होते हैं। एंड आई थिंक आई होप के अलॉन्ग विथ ऑल द अदर ग्रेट सॉन्ग्स, चाहे वो अग्निपथ का हो, चाहे हम लोगों ने डिस्कस किया बाजीराव मस्तानी का हो, और आई जस्ट होप दैट इस बार लोग ये भी गाना पसंद कर इसे भी बजाए। एक्चुअली कहानी की जरूरत थी, कि आई थिंक फिल्म में 6 गाने हैं, और 6-6 गाने को बोलता हूँ इस पार्ट ऑफ स्क्रीन प्ले, वो स्टोरी है। हर गाने में एक सीन आगे जाता है, हर गाना एक सीन है। ऐसे स्पेशल कोई ऐसे गाने नहीं कि जो फिल्म में गाने चाहिए इसलिए डाले हैं, बिकॉज फिल्म इज़ अबाउट म्यूज़िक, सो इसमें जो भी गाने हैं वो मेरे लिए सीन्स है। तो ये फिल्म का पहला सीन है जहाँ पे गणपति सॉन्ग है, फॉर मी इज़ अ सीन। वहाँ काफ़ी सारी घटनाएँ घट रही है उस गाने में, आप जो वीडियो देखेंगे आपको मालूम पड़ेगा वहाँ कोई एक लड़का है जो रिकॉर्ड कर रहा है इस गाने को। आई थिंक उस रिकॉर्डिंग से पूरी फिल्म की स्टोरी बनती है, तो फॉर मी इज़ अ स्क्रीन प्ले। From some Indian has won, and we were waiting from so long ki like anybody from our Indian team should win, so I think we are very happy, and big congratulations to her. I think it's a proud moment, that's why we celebrate with Ganpati song. No, of course, kya hai ki it's a moment of pride for the entire country. और ये मुझे लगता है शायद पहली बार रेसलिंग में एक महिला को, इंडियन महिला को ये मेडल मिला है, एंड इसकी शुरुआत शायद केडी जाधव साहब से हुई थी 1952 में, जब पहली बार इंडिविजुअल ओलंपिक मेडल मिला था किसी इंडियन को, ब्रॉन्ज मेडल, और आज फर्स्ट फीमेल रेसलर जिनको मेडल मिला। आई थिंक इट्स अ मोमेंट ऑफ प्राइड, और जिस आई थिंक वी ऑल शुड सेलिब्रेट दिस सक्सेस, एंड इफ इट्स अप टू मी, आज उन्होंने मेडल जीता है, आज हमारा गाना लॉन्च हुआ है, फ्रॉम आर टीम आई लाइक टू डेडिकेट दिस सॉन्ग टू हर। नहीं, आई थिंक एवरी वन इज़ डूइंग द बेस्ट, और
कोई इसलिए नहीं जाता वहाँ के उन्हें हारना पसंद है या हारने का शौक है, सब लोग मेहनत करके जाते हैं ताकि वहाँ पर जीत सके और अपने देश का सम्मान और गौरव बढ़ा सके। और मुझे लगता है कि इवन सिंधु, आई थिंक इफ शी इज प्लेड रियली वेल एंड आई विश आई थिंक शी बीट नंबर टू राइट नंबर टू एंड now she is up against number 6, so we wish her all the best and another medal in our kitty would be great. Super, thank you sir. We can talk about everyone, sir. I am a huge fan of Aarti Saab, so thank you. All right, we are singing the song. Biopic gana song. Gana song. Yeah, we are launching the song, right? Yeah. Within the industry, really, there also report. I have no idea, so I don't want to give my take on speculations, but I think there are legendary people in our country और जिनके ऊपर biopics बननी चाहिए और बने तो और ज़्यादा लोगों को मज़ा आएगा, उनको उनके बारे में सीखने को मिलेगा। I think biopics are great और आर डी बर्मन साहब के ऊपर बायोपिक बन रही है तो बहुत अच्छी बात है। फ्राइडे का टिकट तो मैं निकल के जाऊंगा। सुपर, तो जिस चीज के लिए हम आए हैं अब लेट्स हैव अ लिसन टू द सॉन्ग बप्पा कंपोज बाय विशाल शेखर सम बाय विशाल दद्लानी द फर्स्ट सॉन्ग फ्रॉम बैंजो। हाँ बैठ के सुन सकते हैं क्योंकि कैमरा फिर एडजस्ट करना पड़ेगा। ऑलराइट सुपर, कैन वी हैव द सॉन्ग प्लीज।